Hi guys, welcome to my YouTube channel Kashika Chauhan. I will be unboxing today this box right here which is from Amazon. मैंने Amazon से कुछ मेकअप ब्रशेस ऑर्डर किए हैं. मेरे लास्ट मेकअप ब्रश का भी जो सेट था वो Amazon से ही था. काफ़ी साल हो गए आई गेस मैंने 2016-17 में वो खरीदा था और अब बहुत ज़्यादा उसके अंदर हेयर फॉल होने लगा. सो आई वाज लाइक व्हाई नॉट ट्राई अ न्यू ब्रश सेट. और इस बार मैंने थोड़ा सा यूनिक काइंड ऑफ ब्रश सेट मंगाया है जिसके अंदर ट्रैवल साइज भी है, आई शेडो के भी है. सो लेट्स सी हाउ कैसा है क्या नहीं, बिकॉज इस वाले ब्रश सेट के कोई भी रिव्यूज नहीं थे. मेरे को बाद में रियलाइज हुआ कि कशिका ये बहुत बड़ा रिस्क ले लिया तुमने, बट लेट्स सी हाउ इट गोज. नहीं पसंद आया रिटर्न कर दूंगी. चिल पिल एंड लेट्स गेट स्टार्टेड विद द अनबॉक्सिंग. बिफोर दैट मेक श्योर यू हिट द सब्सक्राइब बटन एंड यू आर अ पार्ट ऑफ माई फैमिली. एंड सॉरी फॉर माई वॉइस, मुझे बुखार हुआ है. इफ यू आर फॉलोइंग मी ऑन इंस्टाग्राम देन यू नो मैं जुकाम से ग्रस्त हूँ. एंड that is why I decided not to make like my face kind of video because my face is completely dull right now. So why not review it here because आवाज़ मेरी सुनाई दे रही है, प्रोडक्ट आपको दिख रहा है. I guess that's more than enough. Okay, so it comes in this pouch like so. This is from the brand Rosia. मैं यहाँ पे पिक्चर ही मेंशन कर दूंगी कि पिक्चर में कैसा दिखता है और यहाँ पे आया कैसा है. इसको रिव्यू करने से पहले मैं समझा देती हूँ कि मेरा पुराना वाला ब्रश सेट कैसा था और मैंने क्यों इस बार ये वाला ऑर्डर किया है जिसके अंदर अलग तरह के ब्रशेस हैं. सो ये वाला ब्रश सेट मैंने ऑर्डर किया था 2016. आई गेस मोर देन 3 years हो चुके हैं. एंड एज यू कैन सी आई एम नॉट एन आई शैडो पर्सन, तो आई शैडो के ब्रशेज एकदम इंटैक्ट है. मैं इसको वॉश करूंगी बिल्कुल सही हो जाएंगे. बट ऑल द फेस ब्रशेज जो मैं रेगुलरली यूज करती हूँ लाइक इनसे मैंने बेकिंग कर ली, ये वाला मैंने सेटिंग के लिए यूज कर लिया, देन फॉर कॉन्टोरिंग. ये वाले ब्रशेज एकदम एज यू कैन सी एकदम इनका हेयर फॉल हो रहा है बिकॉज इनकी भी एक शेल्फ लाइफ होती है. मोर देन 3 years से मैं इसको यूज कर रही हूँ. हर वीक मैं इनको वॉश भी करती हूँ. तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि मैं हाइजीन भी मेंटेन करूँ, स्पेशली अगर आपकी एक्ने प्रोन स्किन है. ब्रश वॉशिंग के ऊपर मैंने अलग से एक वीडियो बनाई हुई है, यू कैन वॉच दैट इफ यू वांट. सो ये जो ब्रश सेट है दिस इज लाइक कंप्लीट फॉर फेस एंड यू कैन जस्ट ट्रैवल विद इट बिकॉज काफी बड़े साइज के ब्रशेज है. अब मुझे इस बार चाहिए था कुछ ऐसे ब्रशेज जो मैं कैरी भी कर सकूँ अपने साथ ही साथ कुछ मैं घर पे भी यूज कर सकूँ. सो आई रैंडमली सॉ दीज ऑन Amazon और मुझे इसका कलेक्शन बहुत अच्छी लगी कि इसके अंदर जो कलेक्शन ऑफ ब्रशेज है इट इज कम्प्लीटली एक्ट अकॉर्डिंग टू वॉट आई वॉन्ट. एंड लेट मी जस्ट शो यू वाई आई ऑर्डर दिस. एंड क्वालिटी तो बाद में ही पता चलेगी, अभी तक तो काफी अच्छा लग रहा है. हैंडल ऑल इज क्वाइट स्टर्डी. दिस टाइम आई ऑर्डर्ड गोल्डन बिकॉज पुराने वाले से मिक्स हो जाते हैं, तो मैंने इस बार गोल्डन ऑर्डर किया है. सो बिफोर स्टार्टिंग मैंने इन सारे ब्रशेस के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं. सो मेक श्योर यू चेक द डिस्क्रिप्शन बॉक्स फॉर योर ईज. आप डायरेक्टली जाके परचेज कर सकते हैं. तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं आई शैडो ब्रशेस के साथ. इफ यू कैन सी दीज ऑल आर लाइक फ्लैट ब्रशेस. जो मेरा पुराने वाला ब्रश सेट था उसके अंदर आपको बताऊंगे वो कबूकी टाइप ब्रशेस थे जो आगे से फ्लफी होते हैं. दीज आर मोर लाइक फ्लैट ब्रशेस. लाइक ये वाले जो ब्रशेज है कम्प्लीटली फ्लैट है. फॉर प्लेसिंग द आई शैडो कभी कभी आपको पिगमेंटेशन ज्यादा चाहिए होती है आई शैडो की, सो वो फॉर प्लेसिंग द आई शैडो यू कैन यूज दीज काइंड ऑफ ब्रशेज. ज्यादा प्लेसमेंट करनी हो, हल्की सी कम प्लेसमेंट करनी हो. I'm not an eyeshadow pro, so really can't comment on the technicalities, but I just use it like this. Like this one is really thin, so इससे मैं जेल लाइन अगर आपको यूज करना हो, स्मोकी आईज हल्की सी करनी हो, यू कैन यूज दीज. अभी तक तो मुझे हैंडल्स ठीक ठाक ही लग रहे हैं. ऑब्वियसली डिपेंड्स ऑन योर वॉशिंग ऑल्सो. आप जब भी इनको वॉश करो खाली यहाँ तक ही डिप करना चाहिए पानी के अंदर. इससे ज्यादा अगर यहाँ तक पानी के अंदर डिप कर दोगे तो यहाँ तक पानी चला जाता है हैंडल के अंदर और हैंडल्स ढीले हो जाते हैं. सो यही लॉन्गेटिविटी का राज है अगर इनको ढंग से वॉश करो. ऑल्सो सुखाते वक्त भी एक यूनिक टेक्निक से मैं इनको सुखाती हूँ ताकि पानी अंदर ना जाए. सो मेक श्योर यू वॉच दैट वीडियो, वो भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक कर दूंगी. सो ये तो थे आई शैडो ब्रशेज. अब बात करते हैं फेशियल ब्रशेज के जो घर पे आप रख सकते हैं लाइक विच आर बिगर इन साइज. बाकी तीनों छोटे साइज के हैं, दे आर मोर लाइक ट्रैवल फ्रेंडली. सो यू कैन सी ये कुछ फ्लफी कुछ वियर्ड काइंड ऑफ ब्रश है. आई कैन यूज इट फॉर हाईलाइटिंग. हाईलाइटिंग के लिए मैं फैन ब्रश इतना प्रेफर नहीं करती हूँ, उससे इतना अच्छा हाईलाइट नहीं होता, बट दिस ब्रश विल वर्क ब्यूटिफुली फॉर दैट. अगेन दिस will work for blush and all. And काफी soft bristle है. Oh my god, they are genuinely very soft. Density okay सा, I won't say बहुत ज्यादा dense है. Obviously कबूकी brushes नहीं है तो इतना ज्यादा dense नहीं है, but if you see the shape इससे contouring काफी अच्छी हो सकती है अगर आप contouring करना चाहते हैं. Next brush is again flat kind of brush अगर आपको foundation apply करना है. और for the fact face packs के लिए भी काफी अच्छा brush है, बिल्कुल thin brush है अगर मुझे face packs and all भी apply करने हो, या फिर आप इससे foundation को भी place कर सकते हैं अपने face के ऊपर. ओके, नाउ कमिंग टू द स्मॉलर ब्रशेज. मेजर रीजन वाई मैंने ये वाला सेट पिक किया, ऑल्दो इस पे कोई रिव्यूज नहीं थे तो काफी बड़ा रिस्क लिया, बट
आई गेस इट्स वर्थ, मुझे काफ़ी अच्छी लगी, इनकी क्वालिटी काफ़ी लाइट वेट बॉडी है, लाइक बॉडी तो काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है, हैवी बॉडी नहीं है। मेरे जो कबूकी ब्रशेज है उनकी स्टिल बॉडी थोड़ी हैवी है, सो आई रियली डोंट नो ये इन फ्यूचर कैसे चलेंगे, बट आई रियली लाइक द क्वालिटी टिल नाउ। सो 3 स्मॉल ब्रशेज है इसके अंदर। सबसे पहला ये वाला ब्रश है, अगेन फ्लैट कबूकी काइंड ऑफ ब्रश है ये, ऊपर से बिल्कुल फ्लैट है, आप इसको कैरी कर सकते हो फॉर सेटिंग योर फेस। इजीली आपके मेकअप पाउच में भी आ जाएगा, आप कोई भी कॉम्पैक्ट के अंदर घुमाइए एंड यू कैन जस्ट सेट योर फेस इजीली। नेक्स्ट ब्रश इज अगेन कॉम्पैक्ट वन, इस हल्का सा इसका ऊपर से डोम शेप है, सो इसके अंदर आप कुछ भी यू कैन अप्लाई फाउंडेशन, यू कैन अप्लाई ब्लश फॉर द फैक्ट। एंड सेकंड ब्रश इज ऑलमोस्ट द सेम, ये बस थोड़ा सा फ्लैट है ऊपर से, ये हल्का सा डोम शेप है, सो डिपेंडिंग ऑन योर यूसेज यू कैन यूज इट। सो द मेजर रीजन वाई आई ऑर्डर डीज इज आई ऑलरेडी हैव अ सेट ऑफ ब्रश मेरे पास ऑलरेडी रखा है, मुझे खाली 1-2 ब्रशेज और चाहिए थे फॉर माई मेकअप। एंड इफ यू आर अ बिगिनर आई वुड सजेस्ट आप ऐसा ब्रश सेट खरीद सकते हैं, बिकॉज आपको आई शेडो के लिए ओके ब्रशेज मिल रहे हैं, देन फॉर योर फेस, एंड दीज 3 आर फॉर ट्रैवलिंग पर्पज। सो एक 250 या मैं प्राइस मेंशन करना भूल गई, दीज आर फॉर 249 रुपीज, और इनके ऊपर कुछ एक्स्ट्रा शिपिंग नहीं थी, लाइक अमेजोन के कुछ ब्रश सेट में एक्स्ट्रा शिपिंग होती है, इसके ऊपर नहीं थी। अगर आप मिनिमम कार्ट वैल्यू फुलफिल करते हैं तो आपको विदाउट शिपिंग पड़ेंगे ये वाले। सो दीज आर माई रिव्यू ऑन these brushes. You can go for it। अगर आपको मल्टीपर्पज चाहिए कि आप कैरी भी कर सकते हैं, आप घर पे भी रख सकते हैं, आपको बेसिक आई शेडो के लिए ब्रशेज चाहिए, गो फॉर दिस सेट। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक, इफ यू वांट टू इन्वेस्ट इन अ फुल फ्लेजेड काइंड ऑफ मेकअप थिंग यू कैन इन्वेस्ट इन दिस वन। इसके साथ पाउच नहीं आता है, इसके साथ कोई पाउच नहीं आया, ये अपने गोल्डन कलर के पैकेट में आया, वाइल ये वाली जो किट है ये पूरी पाउच के अंदर आती है। एमआरपी इज ऑलमोस्ट द सेम, लाइक ये वाली किट भी इजीली 300, 350, 250 की मिल रही है। आई विल लिंक दिस पर्टिकुलर ब्रश सेट ऑल्सो इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स। एंड yeah, I just wanted to make a quick video for my YouTube audience। काफी लोगों को डाउट होता है कि कौन से ब्रशेस खरीदे, हमें नहीं समझ आता है, एंड Amazon पे बहुत सारे ब्रशेस की चॉइस है, कभी कभी नहीं समझ आता। सो आई हैव लिंक्ड एवरीथिंग इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स, फ्रॉम फेस ब्रशेस, आई शेडो, ब्यूटी ब्लेंडर्स भी काफी बहुत अच्छे Amazon पर है जो मैंने खुद ट्राई किए हुए हैं। सो मेक श्योर यू चेक द डिस्क्रिप्शन बॉक्स। एंड दैट इज इट फॉर टुडेज वीडियो। आई होप यू लव्ड इट। काफी रैंडम वीडियो थी, मेरी आवाज से पता चल रहा हो काफी बुरी हालत है मेरी, एंड आई जस्ट वॉन्टेड 1 वीडियो फॉर दिस वीक, एंड आई होप कुछ ना कुछ तो सीखने को मिला ही होगा। If you like this video, give it a big thumbs up, do subscribe to my channel, and more amazing content in future. Bye bye.